रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, इसका मफहूम है कि अल्लाह ताला अपने फरिश्तों को हुक्म देता है कि मेरा बंदा ये जो बीमारी से गुजर रहा है इसकी एक एक सांस पर नेकी लिखो। वो नेकी जो ये किया करता था जब ये सेहतमंद होता था। तो हमारी बीमारी हमारी कितने गुनाहों को धोने के लिए आई है, कितने गुनाहों को नेकियों में कन्वर्ट करने के लिए आई है, हमें क्या पता। कुरान पाक की आयत है ना कि मैं जिसको चाहूं अंधेरों से निकाल के नूर में दाखिल कर दूं, जिसके चाहूं जमी गुनाह माफ कर दूं, सारे गुनाह माफ कर दूं, और जिसकी बुराइयों को चाहूं नेकियों में कन्वर्ट कर दूं। तो हमें क्या पता कि इंसान जिस गुनाह को लेके शर्मिंदा हो रहा है, अल्लाह उस गुनाह को नेकी में कन्वर्ट कर चुका। इस बीमारी के बदले ख्याल बदल जाए तो मंजर बदल जाता है। तो बस अल्लाह पाक हमें सही मानों में जिंदगी को समझने की तौफीक दे। अल्लाह के हवाले।